मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका रिएक्शन भी कुछ ऐसा होगा। चूतिया बनाया तुमको। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था मूवीज में जो हॉर्स की दौड़ने की आवाज जो होती है, असल में वो आवाज होती ही नहीं है, वो तो बस कोकोनट को ऐसा पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने कभी ना कभी माइनक्राफ्ट तो खेला ही होगा और ऐसे चलने की आवाज तो आप सुने ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है ये आवाज ऐसे बनाई जाती है। नंबर 3, मैं आपसे शर्त लगा सकता हूँ आपको मूवीज में डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। वेल, ऐसा इसलिए साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउल और मंकी की आवाज और शेर के दहाड़ने की आवाज और कुछ खतरनाक जानवरों की आवाज मिक्स करके उसे एडिट करने के बाद आवाज कुछ ऐसी हो जाती है।